प्रॉब्लम लेकर आए थे आप? मेरा लेकिन ये शोल्डर और नेक पेन बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। मेनली नेक के लिए आए थे आप? जी जी, मैंने नेक लिया आया था। ऑलमोस्ट मतलब क्लियर हो गया, ठीक हो गया, पेन खत्म। पहले मतलब सबसे ज़्यादा तकलीफ आपको क्या करने में होता था? मेरा नेक जब राइट घूमने में लगता था, इस साइड पेन होता था। सेशन से मतलब ऑलमोस्ट हो गया था, आज करने के बाद ही हो गया, ऑलमोस्ट 80-90% ऑलमोस्ट ठीक हो गया।